वेलकम टू माय लोग चैनल। तो कहता हूँ खैर कैसे ही होंगे। तो एक सैड न्यूज़ है, शुरुआती सैड न्यूज़ से हो रही है, मुझे पता है। यहाँ पे मैं चूजे वूजे सब सही थे। कल इनमें पता नहीं कौन सी बीमारी आई है। मेरे 5 चूजे एक साथ मर गए और 2 तोते भी। टोटली मेरे चार तोते मरे और 5-6 कुछ चूजे मरे हैं। वो देखें, वो कबूतर यहाँ पे खाना खा रहे हैं। पहले कबूतर खा लें फिर मैं खाता हूँ। आइए पहले खा के चेक करते हैं कैसा है। चीज़ तो बढ़िया है। तो यहाँ पे भी मिल्क शेक भी आ गया है। आइए इसे पी के बताता हूँ कैसा है। चीज़ तो वाकई में बहुत बढ़िया है। माँ के हाथ का खाना सबसे बेहतर है, सबसे। तो अभी खाने के बाद मिलते हैं। पहले खा लूँ क्योंकि फिर आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। तो ये अल्लाह हाफ़िज़। तो दोस्तों खाना वाना खा लिया है और अभी मैं तोतो के पास आया हूँ। ये देखें, अभी तो ये सही है। और ये देखें, ये 5 जिंदा है और ये वाला देखें, ये मर गया। इसको मैं अभी निकाल के ऊपर चीलों को देता हूँ। इनमें से भी कल दो तोते मर गए। आपको इनमें से कौन सा अच्छा लगता है वो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और जिसको भी अच्छा लगे जो मुझे बोल दिएगा, मैं दे दूँगा। लेकिन मेरी एक शर्त है, 50 सब्सक्राइबर हो फिर आपको जोन से भी तोते या चूजे जो भी पसंद आते हैं आप लोग ले जाइएगा। लेकिन एक शर्त है, 50 सब्सक्राइबर करा दो बस। और मेरे ऊपर कोई चेंजिंग नज़र आ रही है? आपका वाइफ फुल बाल कटवा के आया है। तो कितना हैंडसम लग रहा हूँ, कमेंट में लाजमी बताइएगा कितना हैंडसम लग रहा हूँ। और दूसरी बात ये है कि रमज़ान तो मुबारक आ रहा है। तो शायद नमाज पढ़ना और बस यही था। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ पसंद आई हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। चलें तो इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।